इडियम्स एंड फ्रेजेस। सबसे पहला इडियम है इसमें, द बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स। ओके, व्हाट डू यू मीन बाय बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स? यहाँ पे मीनिंग दिया है मीन्स यू कैन एन्जॉय टू डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज एट द सेम टाइम। ओके, एग्जाम्पल, बाई वर्किंग पार्ट टाइम एंड लुकिंग आफ्टर हर किड्स 2 days a week, शी मैनेज टू गेट द बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स। ठीक है, बट बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स इज नथिंग बट यू आर डूइंग मल्टी टास्किंग, लाइक दो काम एक साथ कर रहे हो लेकिन उसमें भी आप अच्छे से कर रहे हो, दैट इज़ वॉट बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स। नेक्स्ट इज स्पीक ऑफ द डेविल। दिस मीन्स दैट द पर्सन यू आर जस्ट टॉकिंग अबाउट एक्चुअली अपियर्स एट दैट मोमेंट। यू नो, आपने बोला कि शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग, डायलॉग है एक, ऐसे बोलते हैं ना श्रेयस, शैतान का नाम लिया शैतान हाजिर, बस वही है। स्पीक ऑफ द डेविल एंड डेविल इज हियर। सो हाई टॉम, स्पीक ऑफ द एविल, आई वॉज जस्ट टॉकिंग सारा अबाउट योर न्यू कार। नेक्स्ट नेक्स्ट इज सी आई टू आई। ओके, सी आई टू आई मतलब होता है जब आप किसी से कॉन्टैक्ट कर रहे हो, बातें कर रहे हो, वो टाइम पे दिस मीन्स अग्रीइंग विद समवन, दिस इज वॉट सी आई टू आई। दे फाइनली सॉ आई टू आई ऑन द बिजनेस डील। ओके, नेक्स्ट इज वंस इन अ ब्लू मून। वंस इन अ ब्लू मून मतलब बहुत अचानक से कोई चीज़ होता है, एन इवेंट दैट हैपन्स इनफ्रीक्वेंटली। आई ओनली गो टू द सिनेमा वंस इन अ ब्लू मून मतलब कभी कभी। नेक्स्ट इज वेन पिक्स फ्लाई। वेन पिक्स फ्लाई का मतलब होता है समथिंग दैट विल नेवर हैपन, लाइक यू नो पिक्स कैन नॉट फ्लाई, राइट? सो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, जो कभी मतलब नहीं होगा वैसा। वेन पिक्स फ्लाई शिल टाइडी हर अप, टाइडी अप हर रूम। ओके, लेट्स रिवाइज ऑल दिस वर्ड्स अगेन। फर्स्ट इज बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स मतलब होता है मीन्स यू कैन एन्जॉय टू डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज एट द सेम टाइम। स्पीक ऑफ द डेविल मतलब होता है दिस मीन्स दैट द पर्सन यू आर जस्ट टॉकिंग अबाउट एक्चुअली अपियर्स एट दैट मोमेंट। सी आई टू आई का मतलब होता है अग्रीइंग विद समवन। वंस इन अ ब्लू मून मतलब जो अचानक से यू नो वंस इन अ ये हो गया एक बहुत एक साल में या ऐसा कुछ हो गया, दैट इज योर एन इवेंट दैट अकर्स इनफ्रीक्वेंटली, दैट इज वंस इन अ ब्लू मून। नेक्स्ट इज वेन पिक फ्लाइज का मतलब होता है समथिंग दैट विल नेवर हैपन। ओके, सो दिस आर योर idioms and phrases.